तो कौन से विधायक है यहाँ के अभी? जो दलित बस्ती है तो डूबेगा दलित, मरेगा दलित, पानी हेल के जाएगा दलित। चिड़िया खा के गले बाबू कर लंग बोलू जब पुल बन जाएगा कहाँ बना के गले कब खा गए? और खा के गले जीते छी तैया गले यार पैया दो बार हो गया और 2 बार से कह रहा जब पुल बन जाएगा पुल बन जाएगा, और जब वोट ले लेते जीत लेते तो घर में ढुका लेना जाता। 100 साल से इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुआ? इसके ऊपर क्या होगा? यहाँ तो विधायक सांसद सब आता है, अपना इलेक्शन के समय आए, उसके बाद तो दर्शन नजारा। और हमारे संगठन का मिशन है जहाँ भी कहीं दमन शोषण जुल्म अत्याचार हो रही है, अगर बहरी सरकार, गूंगी सरकार, निकम्मी सरकार, सुशासन की सरकार अगर जनता की समस्या को लेकर के आवाज नहीं उठाते हैं तो भीम आर्मी का झंडा डंडा बहुत बुलंद है। हम लोग इस सारे समस्या को लिस्टिंग कर रहे हैं और डीएम कलेक्टरेट घेराव करने का काम करेंगे, प्रखंड घेरने का काम करेंगे और चक्का जाम करेंगे। अगर समस्या का समाधान नहीं हुई तो जो ये पुल निर्माण जो पदाधिकारी है उनके ऑफिस में ताला मारने का भी काम कर। नमस्कार, प्रणाम और आप देख रहे हैं जनशक्ति बिहार न्यूज। अभी हम जो कि मीनापुर विधानसभा जो कि माधोपुर और नरकटिया पंचायत है और देख सकते हैं यहाँ पे 100 साल से ऊपर भी हमारे भाई यहाँ पे। रुक जाइए इधर आइए, रुक जाइए। और देख सकते हैं यहाँ पे जब पानी आता होगा तो कैसे लोग जो है पार करते होंगे। देखिए जस्ट अभी मोटरसाइकिल से आ रहे हैं, अभी तो मान लीजिए पानी नहीं है तो लोग यहाँ से आके चला जा रहा है, लेकिन जब पानी आता होगा तो कैसे लोग जो है कि पार करते होंगे। यहाँ पे कुछ ग्रामीण के लोग हैं यहाँ पे और देख सकते हैं आजाद समाज जो कि पार्टी के जो कि यहाँ पे अधिकारी लोग आए हुए हैं, उन लोगों से भी हम लोग पूछेंगे। और यहाँ पे गांव के कुछ लोग भी हैं यहाँ पे, तो हम लोग पूछेंगे। फिलहाल भाई साहब जो है कि ये कितने साल से ऐसे पड़ा हुआ है? 100 साल से जी। इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुआ? इसके ऊपर क्या होगा? यहाँ तो विधायक सांसद सब आता है, अपना इलेक्शन के समय आए, उसके बाद तो दर्शन नजारा। वोट आप लोग नहीं दिए थे? दिए थे जी। तो फिर काहे मतलब ऐसे रह गए? फिर आप लोग खोज खबर नहीं किए, जाकर नहीं पूछे? अरे कितना बार नाफी होके गया, अथी होके गया है, जस के तस पड़ा हुआ है। क्या मतलब बोला जा रहा है? जे अभी पासे नहीं हुआ है तो कब तक होगा? अभी तो फिर 5 साल तो फिर चला गया। तो आप जाके विधायक से, सांसद से पूछिए ना। अभी तक आप सांसद से, विधायक से पूछिए यहाँ। तो अभी तक फिर समस्या का समाधान नहीं हुआ? नहीं हुआ। फिर पानी में कैसे आप लोग जो कि पार करते हैं पानी? देख रहे हैं स्थिति वही है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है कि सभी लोग जो है आक्रोश में है, क्योंकि ना क्या बोल रहे हैं? कहते हैं कि वोट के बेरी सब आता है यहाँ, कहता है कि से पुल बनवा देंगे से यह कर देंगे, फिर भी जाता है तो फिर तकता भी नहीं है यहाँ पर। तो फिर बाद में क्यों आप लोग वोट दे देते हैं? फिर बाद में और पड़ोसी दे के मतलब वोट गिरवा लेता है यहाँ का जनता के बुड़बक बना के। लोग तो बोल रहे हैं कि आप लोग दारू मुर्गा लेके वोट दे देते हैं। हाँ वही करता है, दारू पिया देता है, किसी का मुर्गा खिया देता है। काहे आप लोग जो है कि दारू मुर्गा पी के जो है कि वोट दे देते हैं और फिर भोगते रहते हैं सर? अब साफ एकदम बुड़बक बना दिया। अब हम लोग का बाढ़ आता है तो इसमें हर साल एक आदमी डूब जाता है। बाढ़ में डूब जाता आदमी? बाढ़ में डूब जाता है हर साल, अमरी बार सूखा डूब जाता है जनता है माहे हमसे चलते हैं डूब जाते हैं तो वोट देते हैं उसका मुखिया के। तो वोट दिए थे इसीलिए ना? इसीलिए से हमको रोड बनना चाहिए, हमको सड़क बनना चाहिए, अच्छा सुरक्षा रहना चाहिए। और क्या क्या होता है? वोट लेवे कोनी के माई बेटी कसम खा के जाता है जो हम ये पुल बना देंगे, माधोपुर में बना देंगे, कसम खा के। फिर बाद में पूछना चाहिए ना आपको जाके? बाद में पूछता था, कहता है जे बोलू बाबू कने जाइए, विधायक कने जाइए, फलानमा कने जाइए, चिलनमा कने, तो किस लिए वोट देंगे? आप ही लोग को वोट से ना, आप ही लोग को वोट से ना विधायक बने थे। हम ही ना सरकार बनाए, हम ही मुखिया बनाए, हम ही ना विधायक बनाए। तो काम करने के लिए बाबू करना होगा। इस बार क्या कीजिएगा आप? क्या कीजिएगा? हमको गांव का विकास होना चाहिए। तो कौन सा विधायक है यहाँ के अभी? मुन्ना यादव है। तो अभी क्या कहेंगे उनसे? उनसे कहेंगे जो गांव का विकास करने के लिए हर साल आदमी एगो संख्या डूबते हैं, पहले पुल ना बनेगा, रोड नहीं बनेगा, तब तक वोट के कोई करना। तो देख सकते हैं यहाँ ग्रामीण लोग काफी आक्रोश में है और यहाँ पे जो है कि ये जो है कि यहाँ जब पानी आता है लोग डूब जाते हैं, कई लोग जो मर गए यहाँ पे। अनिल साई सिमरी का है, समझे, यहाँ का जिला परिषद है, वो कुछ नहीं कर रहा है। महिला से पूछिए। चिड़िया खा के गले बाबू कर लंग बोलू जब पुल बन जाएगा कहाँ बना के गले कब खा गए? और खा के गले जीते छी तैया गले यार पैया गले जाए में न बनत रहे। कैसे जाते हैं आप लोग उस पर?
कैसे जाए छे हेल के जाए छे चाहे चचरी पर में जाए छे न एगो नैया है न कुछो है कथी पर में जतै आ वोट लेवे ला हम पुल बनै छै ना कुछ या बच्चा सब के पार से पार कर में डूबी लगे छै ओही में ऊपर में पढ़ाई नहीं होता है, लड़का से नहीं जाता है पढ़ने, दहाड़ आ जाता है तो लड़का से कहना जाएगा तनत का रहता है बोता पानी में डूबे के चलते नहीं कैसे कैसे मतलब पढ़ने के लिए जब जाता है तो लोग जाता है, तंगा दिन रुक जाता है, पानी सूखता है तब जाता है। अखनी जाए दहाड़ आता है तो नहीं जाता है पढ़ने। हर एक साल कोई ना कोई डूब जाता है। हाँ 2 बार हो गया और 2 बार से कह रहा है पुल बन जाएगा, पुल बन जाएगा। और जब वोट ले लेते जीत लेते तो घर में ढुकल रहना जाता। तो जीतने के बाद फिर आप लोग नहीं पूछे? पूछेंगे किसका? जब घर में भेटे ना होता है, जब जाता है घर तो कहता है फलना ठाई है चिलना ठाई है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है कि सभी लोग जो आक्रोश में हैं और इन लोग को आश्वासन दिया जाता है, वोट ले लिया जाता है, लेकिन कोई भी ध्यान नहीं दिया जाता है। और जिस प्रकार से लोग बता रहे हैं कि हर एक साल कोई ना कोई डूब जाता है और जब पानी इसमें आ जाता है तो बच्चे पढ़ाई जो है कि छोड़ देते, नहीं जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे पानी काफी ज्यादा होता है। यहाँ पे हम लोग देखते हैं आजाद समाज पार्टी के जो है कि अधिकारी लोग जो कि यहाँ पे आए हुए हैं और हम लोग यहाँ से जो है बातचीत करेंगे कि ये लोग क्या आश्वासन देते हैं इसके ऊपर। आपके चैनल के माध्यम से जितने भी दर्शक देख रहे हैं, माता एवं बहने, बड़े बुजुर्गों को मेरे तरफ से क्रांतिकारी जय भीम, नीला सलाम और नमस्कार जी। ये व्यवस्था ऐसा आज ऐसी बात नहीं है जो 6 महीना साल भर से है, ये व्यवस्था तकरीबन वर्षों से है। और इस तरह की व्यवस्था इसलिए है, ये भेदभाव में इसको बदल दिया गया। जो दलित बस्ती है तो डूबेगा दलित, मरेगा दलित, पानी हेल के जाएगा दलित तो डूबेगा। मगर 2-2 बेर यहाँ हमारे शर्म आना चाहिए। हम क्या कहें, हमारे पास तो कोई शब्द नहीं है। माननीय विधायक जी को शर्म आनी चाहिए। जो यहाँ के जितने भी शोषित उत्पीड़ित जो हमारा समाज है, वो सब लोग उनको अपने जो जन्मसिद्ध अधिकार है वो वोट दे करके उनको सत्ता में लाए। एक बार बने, अगले फिर बने, 2-2 बार विधायक बनाए। 1 साल में 5-5 करोड़ रुपया फंड आती है। आउटी कमाई उनको मतलब 1 करोड़ है महीना का। 1 महीना 2 महीना में 1 करोड़ कमाते हैं। अब फंड 5 साल में 7 करोड़ आती है 1 साल में। तो क्या ये जो ½ किलोमीटर का रास्ता है, हमारे समाज के शोषित उत्पीड़ित हमारे माताएं एवं बहने, बड़े बुजुर्गों, नौजवान साथी जो इतना पानी हेल करके जाते हैं, मवेशी के लिए चारा के लिए ये लोग भर गर्दन पानी हेल करके जाते हैं। तो यहाँ पुल की निर्माण करवाना उनकी काम था, मगर उन्होंने लोगों को आंख में धूल झोंकने का काम किए। उन्होंने इन लोगों को अधिकार लेकर के विधानसभा में आवाजें नहीं उठाए। वो छलबाज नेता है। अगर विधानसभा में आवाज उठाए हुए रहते तो ये पुल निर्माण हो जाती। यहाँ के जो लोग हैं वो मतलब इस तरह की परेशानी से नहीं जूझते। तो हम तो भीम आर्मी का काम है, आजाद समाज पार्टी का काम है। अगर इस तरह की व्यवस्थाएं पे ये गूंगी सरकार, सुशासन की सरकार, ये बहरी सरकार अगर इस तरह की जो समस्या है उस पर समाधान नहीं करेगी तो भीम आर्मी का झंडा डंडा बहुत बुलंद है। हम लोग इस सारे समस्या को लिस्टिंग कर रहे हैं और डीएम कलेक्टोरिएट घेराव करने का काम करेंगे, प्रखंड घेरने का काम करेंगे और चक्का जाम करेंगे। अगर समस्या का समाधान नहीं हुई तो जो ये पुल निर्माण जो पदाधिकारी है उनके ऑफिस में ताला मारने का भी काम करेंगे। ये हम वचन देते हैं। मेरा नाम मिथिलेश अम्बेडकर हो गया, मैं उत्तर बिहार का प्रभारी हूँ। और हमारे संगठन का मिशन है, जहां भी कहीं दमन शोषण जुल्म अत्याचार हो रही है, अगर बहरी सरकार, गूंगी सरकार, निकम्मी सरकार, सुशासन की सरकार अगर जनता की समस्या को लेकर के आवाज नहीं उठाते हैं तो भाई या तो आप कुर्सी खाली कर दीजिए। खाली कर देनी चाहिए थी ना। आप क्यों कुर्सी को जैसे कि उस पर बैठे हुए कब्जा किए हुए हैं? आपसे जनता की समस्या दूर नहीं हो रही है। कहीं हत्या मर्डर का बलात्कार हो रही है, कहीं रोड की व्यवस्था नहीं है, पुल की व्यवस्था नहीं है, शिक्षा व्यवस्था सही नहीं है, स्वास्थ्य व्यवस्था सही नहीं है। तो आप इस्तीफा दे दीजिए, नहीं तो जनता को सबक सिखाना आता है। आपको जनता जरूर सबक सिखाए। ये आश्वासन दे रहे हैं कि इसके ऊपर जो है कड़ी से कड़ी जो है कि निर्णय लिया जाएगा और जो है कि जल्द से जल्द जो है कि इसके बारे में जो कि सोचा जाएगा। तो आप लोग क्या राय है, आप लोग जरूर अपना राय कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।